तो हेलो गाइस, आज हम जा रहे हैं एक बाइक खरीदने। पहले कॉस्ट्यूम चेंज कर लेते हैं गाइस। कॉस्ट्यूम चेंज करते हैं पहले। ये कैप लगाया, ग्लासेस लगाए, मास्क नहीं, हाँ ये सही है गाइस, कैप ही लगाते हैं। ये शर्ट पैंट, ओके पैसे भी ले लिए गाइस हमने। अब हम जा रहे हैं, अब चलते हैं गाइस। गाइस हम आ चुके हैं कार के शोरूम के पास। देखिए अब कार चूज करते हैं। ये अच्छी है, नहीं ये महिंद्रा स्कॉर्पियो S11 है। ये थार है, इसका पता नहीं है गाइस कौन सी कार है ये महिंद्रा S11 वाइट रंग की अच्छी लग रही है, ये लेते हैं गाइस। इसका पेमेंट करके आता है गाइस पहले। अरे गाइस कहाँ गई मैडम, कहाँ गई? पेमेंट ये रही मैम, ये रही। अरे अरे रुको रुको, अरे कहाँ चढ़ा जा रहा है भाई? ले भाई और गिर गया, और बेइज्जती करा रहा है गाइस ये। अरे मैडम हेलो। अरे गाइस ये इसने लड़ाई कर ली यार, फोटो काले जानी है हमें। चलो हम पैसे दे देते हैं, चलते हैं यहाँ से। तो गाइस हमने पेमेंट कर दिया है, अभी हम चलते हैं। अपनी बाइक हम खरीद लेते हैं, बाद में कार ले लेंगे। अरे भाई तो चलते हैं गाइस। तो बाय गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको नेक्स्ट बार चाहिए तो कमेंट करना, ओके।